नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube चैनल जीवन ज्योति में। शुभ अशुभ, मान्यता और परंपरा कुछ ऐसी बातें हैं जिन्हें कोई विश्वास मानता है तो कोई अंधविश्वास मानता है। जीवन से परे बहुत सारी बातें ऐसी है जिसे समझना तो सभी चाहते हैं पर कोई समझ नहीं पाता। हमारे आसपास बहुत सारी मान्यताएं हैं जो देखने और सुनने को मिलती है। जैसे घर से निकलते समय यदि छींक आ जाए तो कुछ समय के लिए घर से नहीं निकलना चाहिए। यदि व्यक्ति किसी विशेष काम से बाहर जा रहा हो तो उसे पीछे से आवाज़ नहीं देनी चाहिए। कुत्ते का रोना भी अपशकुन माना जाता है और कौवा घर के मुंडेर पे आवाज़ करने लगे तो माना जाता है कि घर में कोई मेहमान आने वाला है। घर या घर के आसपास जोड़ा मैना को देखना भी शुभ माना जाता है। वहीं दूध का उबलकर गिरना अच्छा नहीं माना जाता और बिल्ली का रास्ता काटना बहुत बड़ा अपशकुन माना जाता है। ये कुछ ऐसी बातें हैं जिन पर लगभग सभी लोग विश्वास करते हैं। तो दोस्तों, आज हम आपको बताएंगे कि बिल्ली का रास्ता काटना शुभ होता है या अशुभ, इसका हमारे जीवन पर क्या प्रभाव पड़ता है और आखिर बिल्लियाँ किसी विशेष व्यक्ति का ही रास्ता क्यों काटती है। क्या उसके जीवन पर आने वाले संकट के बारे में संकेत देती है या आने वाले खुशियों का संकेत देती है। आइए हम इन सब के बारे में जानेंगे कि शास्त्र में इनके बारे में क्या महत्व है। इस वीडियो को शुरू करने से पहले दोस्तों, आप लोगों से एक गुजारिश है, प्रार्थना है, निवेदन है कि इस वीडियो के नीचे कमेंट बॉक्स में अपना एक्सपीरियंस शुभ या अशुभ के बारे में जो भी है नीचे जरूर लिखें। और दोस्तों, यह वीडियो पसंद आए तो वीडियो पर लाइक का बटन जरूर दबा दें। तो चलिए आगे बढ़ते हैं, जानते हैं कि बिल्ली का रास्ता काटना शुभ है या अशुभ। जैसा कि हम सभी जानते हैं, प्राचीन काल से एक आम धारणा है कि बिल्ली अगर रास्ता काट दे तो यह अपशगुन होता है और इसी धारणा के कारण बहुत से मनुष्य बिल्ली के रास्ता काट देने पर कुछ समय के लिए रुक जाते हैं और उसके आगे बढ़ते हैं। उसके साथ ही कुछ लोग इंतजार करते हैं कोई दूसरा व्यक्ति उस रास्ते से आगे निकल जाए तो उसके बाद में निकले। लेकिन सच बात यह है कि हर स्थिति में बिल्ली का रास्ता काटना अपशगुन नहीं होता। कुछ मनुष्य को बिल्ली का रास्ता काटना शुभ भी हो जाता है और कुछ के लिए यह संकट का भी संकेत है। आइए आपको बताते हैं कि बिल्ली के रास्ता काटने पे मनुष्य को क्या करना चाहिए और इससे मनुष्य को कौन से संकेत मिलते हैं। दोस्तों, शास्त्रों के अनुसार बिल्ली का रास्ता काटना तभी अशुभ माना जाता है जब बिल्ली बाईं ओर से रास्ता काटते हुए दाईं की ओर चले, मतलब लेफ्ट टू राइट। उसके बाद अन्य स्थिति में बिल्ली का रास्ता काटना अशुभ नहीं माना जाता। कई मान्यता है कि बिल्ली की भी छठी इंद्रियां काफी विकसित होती है, इसलिए भविष्य में होने वाली घटना या फिर आने वाली घटना का एहसास बिल्ली को हो जाता है और वह हमें रास्ता काट के संकेत देती है, जिससे हम उसके संकेत पाकर कोई भी परेशानी से बच सकते हैं। दोस्तों, कई लोगों ने इस बात का अनुभव किया है कि जब जब बिल्ली ने उनका रास्ता काटा है तब तक उनके साथ कोई न कोई दुर्घटना अवश्य घटी है। यह बात बिल्कुल सत्य भी है। कई लोग इसको अंधविश्वास भी मानते हैं। दोस्तों, माना जाता है कि घर में आकर बिल्ली जब रोने लगे तो घर में कोई अनहोनी घटना होने की संभावना बढ़ जाती है। घर में आपस में बिल्लियों का लड़ना धन हानि या किसी बड़ी लड़ाई का संकेत या किसी के मृत्यु की सूचना मिलने की प्रबल संभावना बढ़ी रहती है। प्राचीन मान्यता के अनुसार अगर दिवाली के रात घर में बिल्ली आती है तो यह शुभ शगुन माना जाता है। इससे मां लक्ष्मी का घर में आगमन माना जाता है और घर में सुख, समृद्धि, धन, वैभव की प्राप्ति होती है। अगर घर के अंदर बिल्ली जन्म लेती है तो यह शुभ संकेत माना जाता है। इससे घर के परिवार के सदस्यों के बीच प्रेम और सुख शांति बनी रहती है। शास्त्रों के अनुसार यह माना जाता है कि बार बार घर में बिल्ली का आना शुभ होता है। अगर कोई बिल्ली आपके घर के अंदर दूध पीने की ताक में बैठी है तो इसे भी शुभ माना जाता है। इससे धन के आगमन के संकेत मिलते हैं। दोस्तों, आपको यह जानकर हैरानी होगी कि बिल्ली के घर में रहने से सभी परिवार के सदस्यों को ग्रह एवं दोषों से रक्षा होती है।
ज्योतिष शास्त्र में बिल्ली को नवग्रहों में एक राहु की सवारी माना जाता है। जिस व्यक्ति के कुंडली में राहु का ग्रह शुभ नहीं होता, उन्हें राहु के अशुभ प्रभाव से बचने के लिए बिल्ली को भोजन और दूध अवश्य पिलाना चाहिए। ऐसा करने से राहु की दशा से मुक्ति मिलती है और उसके सभी कार्य सफल होते हैं। दोस्तों, वीडियो को पूरा देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक का बटन जरूर दबा दें और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जरूर सब्सक्राइब कर लें, ताकि इस तरह की ज्ञानवर्धक जानकारी आपको मिलती रहे हमेशा।